आपको पता है कि एसी ब्लास्ट क्यों होते हैं? उसके 3 मेजर कारण हैं। पहला, जब आप इंस्टॉलेशन कराते हैं तो हल्की वायर यूज करते हैं। आपको 4 कोर की वायर यूज करनी है, किसी आसपास के इलेक्ट्रिशियन को बुला के नहीं, एसी के प्रॉपर इंस्टॉलर को बुला के। दूसरा, आप जब एसी चलाते हैं तो 16 या 18 डिग्री पे चला के ये सोचते हैं कि आपके रूम में मनाली आ जाएगा। ऐसा नहीं होता है। आपको 24 से 26 डिग्री टेम्परेचर पे एसी को रन करना है, जिससे कंप्रेसर पे लोड ना पड़े। और तीसरा, आपको एसी की सर्विस एक बार साल में नहीं, 2 बार सीजन में करानी है। एक सीजन से पहले और एक सीजन के बीच में। तभी एसी के कंप्रेसर पे लोड कम पड़ता है और वो ब्लास्ट नहीं होता।